पकड़ बीट पकड़ जोर लगा थोड़ा कस के मैं वोट लगा के तेरे नाल नचना मैं वोट लगा के तेरे नाल नचना होए मैं तेरा ही ना रटना अड्डी मार के वेड़ा पटना अजमा टल्ले हो के हटना नहीं। मैंने मंगाया था मीवी का माइक्रो USB केबल जो मैंने अपने फ़ोन में लगाने थे, हमारी केबल ख़राब हो गई थी। ये मुझे पड़ी है तकरीबन 440 रुपए की। आप मंगाइए, मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। देखिए ये रहा मेरा एड्रेस, ये रहा मेरा नाम। फ्रेंड्स हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। देखते रहिए अपना चैनल, लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। फ्रेंड्स इसको देखिए हमने पहले खोल लिया था पहले से। देखिए आप इसके अंदर देख सकते हैं। देखिए इसका ये बिल है अमेज़ॉन का, ठीक है। इसको हम रखते साइड में, इधर ये निकालते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स काफ़ी कूल लग रहा है। इसको हम साइड में लिया, अब कुछ भी नहीं बचा इस खाली लिफाफे में। इसको हम साइड में रख देते हैं, साइड में गया। देखिए फ्रेंड्स ये मीवी है। देखिए फ्रेंड्स मीवी केबल काफ़ी अच्छी है। IF क्राफ्टेड कनेक्टेड है ये। देखिए फ्रेंड्स इसमें मेरी कैमरे की थोड़ी क्वालिटी धुंधली है तो मैं यहीं से बताता हूँ। इसमें रंग देख के तुझको फूली है सांसें मेरी, अकड़ गए मेरे अंग बेबी, कुछ भी रहा नहीं बस मैं ऐसे जान न ले मेरी हंस के। ले बेबी नीट पकड़ बीट पकड़ जोर लगा थोड़ा कस के मैं वोट लगा के तेरे नाल नचना मैं वोट लगा के तेरे नाल नचना होए मैं तेरा ही ना रटना अड्डी मार के वेड़ा पटना अजमा टल्ले हो के हटना नहीं। ये वारंटी कार्ड है फ्रेंड्स, ये देखिए। द प्रोडक्ट कॉम यू बेस्ट इंडस्ट्री फॉर वन मैन्युफैक्चर, यानी कि इसकी 1 ईयर यानी 1 साल की इसकी वारंटी है, ठीक है फ्रेंड। में ये देखिए कुछ इस तरीके से पैक है। ये देखिए देखिए फ्रेंड्स ये नैन ब्रेडेड केबल है। ये देखिए फ्रेंड्स ये मीवी यहाँ पे भी लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप। थोड़ा शाइन मार रहा है तो ये मीवी लिखा हुआ है, काफ़ी अच्छा। आपको शायद दिख नहीं रहा हो, सच में काफ़ी अच्छी क्वालिटी का। ये पूरा एल्युमिनियम है, शील्ड इसके ऊपर वाली पूरी एल्युमिनियम है फ्रेंड्स। ये भी देखिए आप मीवी, ये भी देखिए काफ़ी अच्छी है। ये भी पीछे आवाज़ सुन सकते हैं, एल्युमिनियम है फ्रेंड्स। ये देखिए देखिए फ्रेंड्स ये है यहाँ पे। ये पीछे रबड़ काफ़ी अच्छी क्वालिटी की लग रही है। इसको आप 10,000 बार जैसे मर्जी मोड़ दीजिए, काफ़ी अच्छी है। देखिए ब्रेडेड है, देखना ये देखिए नायलॉन। फ्रेंड्स हमारी अनबॉक्सिंग ऐसे ख़त्म होती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आपको अगर मंगाना हो तो मंगा सकते हैं। इसको यहाँ से फॉलो कर लीजिए इनको, ट्विटर इंस्टाग्राम फेसबुक पे। नाल नचना होए मैं तेरा ही ना रटना अड्डी मार के वेड़ा पटना अजमा टल्ले हो के हटना नहीं।